मैंने अक्सर ये सुना है दुनिया वालों से कि इश्क के लिए अल्फाजों की ज़रूरत नहीं होती है। मैंने अक्सर ये सुना है दुनिया वालों से कि इश्क के लिए अल्फाजों की ज़रूरत नहीं होती है। तो कोई बताओ मुझे, तुम खामोश क्यों रहते हो? ये सवाल हमेशा कहाँ से आ जाता है? हाँ, हो सकता है कि सबको खामोशी भाती नहीं है, पर जिनको भाती है उनसे जाती भी तो नहीं है। खामोशी तो एक ऐसी आवाज़ है जो बिना कुछ कहे सब बयां कर देती है। एक ऐसी आवाज़ जो सुनाई नहीं, बस महसूस होती है। जो सच्चे आशिक होते हैं वो आपकी खामोशी का कदर भी करते हैं और खामोशी से आपको प्यार भी करते हैं। एग्जाम्पल्स: माँ, जो सब शिकायतें खामोशी से सुन लेती है। अगर कभी डांट भी दे तो खामोशी से अपने आंसू से मरहम भर देती है। पापा, जो कंधे पे इतने बोझ होने के बाद भी खामोशी से अपने कंधों पे बिठा लेते हैं। खामोशी से अपने दुखों के धागों से तुम्हारी खुशियाँ बुन लेते हैं। इसीलिए कभी ये गुस्ताखी मत करना, इसीलिए कभी ये गुस्ताखी मत करना कि किसी की खामोशी को उसकी मजबूरी मत समझ बैठना।